हेलो प्रियंका जी, आप कहाँ पर हैं? आपका जानू का कॉल आया है प्रियंका जी। प्रियंका जी, आपका जानू का कॉल का घंटी बहुत देर से ही बज रहा है। आप कहाँ पर हैं? आप ना जानू का कॉल को रिसीव कीजिए और बात कीजिए। आपका जानू बहुत देर से ही कॉल किया है प्रियंका जी। कृपया करके जानू का कॉल को रिसीव कीजिए और बात कीजिए। इन्हें था आपका जानू नाराज हो जाएगा। मिस्टर मिस्टर प्रियंका जी, प्लीज पिक अप द कॉल।